अस्सलाम वालेकुम। सुबह का टाइम है। अभी जो है खीरे में हम दे रहे हैं पानी। पानी चल रहा है खीरे में। ये देखो माशाल्लाह इसमें अभी खीरा लग गया है। हम जो है ना इसका पत्ता जो है ना वो काट रहे हैं साइडों से। ये माशाल्लाह खीरा है खेमों में। ये अनार का बूटा है, इसमें अनार लगा हुआ है। ये अंजीर का बूटा है, इसमें अंजीर लगा हुआ है। इस बूटे में सबसे ज़्यादा अनार लगा हुआ है।